नमस्कार, मैं हूं लवली और आप देख रहे हैं द एसडी न्यूज़। और जैसा कि आपको पता है कि कोरोना वायरस ने पूरे देश में तहलका मचा कर रखा है और इससे अछूता अब हमारा भारत देश भी नहीं है। कई जगह हाई अलर्ट जारी किए गए हैं। और अगर हम बात करें बिहार की, तो बिहार में तमाम सुरक्षा व्यवस्था को काफ़ी ध्यान दिया जा रहा है। एयरपोर्ट्स हो, हॉस्पिटल हो और कई आइसोलेशन वार्ड भी बनाए गए हैं। अगर अगर ऐसा होता है कि यहाँ पर एक भी पेशेंट अगर कोरोना वायरस का मिलता है तो उसके लिए पहले से कई तरह के इंतजाम कर लिए गए हैं। आइए देखते हैं। कोरोना वायरस को लेकर बिहार सरकार अलर्ट पर है। पीएमसीएच में जहां इसके लिए आइसोलेशन वार्ड बनाया गया है, तो वहीं नेपाल बॉर्डर पर मेडिकल कैंप लगाए गए हैं। इसके साथ ही बिहार के सभी एयरपोर्ट पर यात्रियों को मेडिकल चेकअप भी किया जा रहा है। इस बीच ये खबर है कि पटना के RMRI कोरोना वायरस की जांच की व्यवस्था की गई है। इस बीच स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि बिहार सरकार कोरोना वायरस को लेकर सतर्क है। बिहार में कोरोना वायरस का अभी एक भी मरीज नहीं है, इसलिए लोगों को डरने की जरूरत नहीं है। कोरोना वायरस के प्रकोप को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने लोगों को आगाह करते हुए अपील की है, हमेशा अपने हाथ को साफ रखें। यदि खांसी, सर्दी, बुखार हो तो हमारे हॉस्पिटल में जाएं, वहां कोरोना वायरस का सैंपल लिया जाएगा। कोरोना वायरस को लेकर मुख्य सचिव दीपक कुमार ने कहा कि राज्य सरकार इसे लेकर गंभीर है। इसे रोकने के लिए 3 चरण में काम चल रहा है। पहला, बाहर से आने वालों की स्क्रीनिंग की जा रही है। हमारे सभी एयरपोर्ट पर बाहर से आने वालों की स्क्रीनिंग हो रही है। इसे लेकर हर जिला अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड बनाया गया है। अगर कोई सस्पेक्ट मिलता है तो उसे वहां तुरंत भर्ती करने का निर्देश है। डॉक्टर्स 24 घंटे अलर्ट पर हैं। उन्होंने कहा कि 100 से अधिक लोगों की हमने स्क्रीनिंग की है, लेकिन अभी तक इस वायरस के सस्पेक्ट नहीं मिले हैं। मुख्य सचिव ने बताया कि नेपाल बॉर्डर को लेकर हमें डर है, क्योंकि पूरा बॉर्डर ओपन है। हमने चेक पोस्ट लगाया है, लेकिन ओपन एरिया बड़ा है। हमने इसके लिए भारत सरकार से रिक्वेस्ट भी किया है कि नेपाल गवर्नमेंट जो कर रही है उस पर नजर रखी जाए। अगर वहां सही से चेकिंग नहीं होगी तो इसका खामियाजा हमें भी उठाना पड़ेगा। ब्यूरो रिपोर्ट, द एसडी न्यूज़। तो देखा आपने, बिहार पूरी तरह से तैयार है कोरोना वायरस को लेकर और तमाम तरह के इंतजाम जो हैं वो कर लिए गए हैं, ताकि अगर कुछ ऐसा हो तो ज़्यादा दिक्कत का सामना ना करना पड़े हमारे बिहार वासियों को। तो फिलहाल हम यही रुकते हैं और आपका हमारे इस खबर पर क्या कहना है हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए और साथ साथ बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए देखते रहें द एसडी न्यूज़।